आज हमारे पास आया है डेल का लैपटॉप। आप देख सकते हो कि उसकी स्क्रीन कैसे डैमेज हो चुकी है। पता नहीं कैसे कैसे लोग हैं दुनिया में कि अपना गुस्सा अपने लैपटॉप कंप्यूटर के ऊपर उतार देते हैं, बाद में बोलते हैं नुकसान हो गया। और हमने लैपटॉप को ओपन किया है, उसकी स्क्रीन डालने लगे हैं। इसकी स्क्रीन डालने के लिए पूरी फ्लैप को ओपन करना पड़ा, हिंज खोल के स्क्रीन फिट करनी पड़ी। और उसके बाद आप देख सकते हो कि हमने स्क्रीन की फिटिंग कर दी है। प्रॉपर डिस्प्ले आ रहा है, 4K डिस्प्ले इसकी हमने इंस्टॉल की है इसके अंदर। और ये पुरानी डिस्प्ले आप देख सकते हो, ठीक है। क्वालिटी चेक कर सकते हो, सारा कुछ इसका प्रॉपर वर्क कर रहा है। और ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, फॉलो करें, कमेंट बॉक्स में कमेंट